आपको भी हर मौसम में जल्दी सर्दी खांसी हो जाती है? तो आज मैं लाया हूं इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक की एकदम आसान रेसिपी। सामग्री चाहिए: 1 गिलास गुनगुना पानी, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच तुलसी पाउडर, 1 चम्मच शहद। सबको अच्छे से मिलाकर खाली पेट सुबह पीजिए और हर बीमारी से बचिए। तो आज से ही शुरू कीजिए ये आयुर्वेदिक ड्रिंक और बनाइए शरीर को बीमारी से फौलाद। ऐसे और हेल्दी नुस्खों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।